राज्य में खरा निज ताऊ देखा आसुवा बेले एबे बदली पाणीपाग दीर्घ दिन प्रचंड खरा पर एवं काल बैशाखीर आगमन राज्यवासी आनी एक सुंदर आश्वस्ति। तेज आसतु जाना यह पागर कौन रही वर्तमान अपडेट। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान अनुसार आगामी 5 ରୁ 6 दिन जाए राज्य में वर्षा सह तापमात्रा ह्रास पाइब। आज 14टी जिले में घड़घड़ी सह झड़ वर्षार संभावना रही। जिलागुड़िक मध्य सुंदरगढ़, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, गंजाम और गजपति रही। उपकूल ओडिशा सह उत्तर और दक्षिण आभ्यंतरीण जिलागुड़िक वर्षा सह 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। अन्यपक्षे गतकाली राति राजधानी भुवनेश्वर समेत किछि जिले में वर्षा और झड़ तोफान जो विद्युत सरबराह किछि समय प्रभावित होता। सेपटे 13 तारिख पागरे आउ एक परिवर्तन आसीपे। हेले एही काल बैशाखी निश्चित भाव राज्य में एक शीतल परिवेश आनिब। तेबे एही वर्षा काल बैशाखी वर्षा होइथिबारु बाहर को बाहरिबा समय रे सतर्कता अवलंबन करंतु। आपणक पाखरे छता रखंतु आउ एही सुंदर पाग को उपभोग करंतु। अधिक अपडेट पई आम सह जोड़ी होइथांतु।